सी, क, सी का, के का, बहुत कन्फ्यूजन है। सी के बाद जब ए ओ यू आता है तब हम उसे प्रोनाउंस करते हैं क। देन आफ्टर सी बिकम्स ए ओ यू, देन इट बिकम्स क। और के बाद व्हेन इट कम्स आई एंड ई, it becomes ka. Follow English with Lizzie and give more examples. Bye bye.